यार मेरे पास टाइम नहीं होता। यार मुझे कुकिंग नहीं आती। यार मैं ना बहुत आलसी हूँ। मुझे ना कुछ भी बनाने का मन नहीं करता। यार हेल्दी रेसिपीज इतने टेस्टलेस होते हैं ना, यार बिल्कुल ही इच्छा नहीं होती खाने की। अगर ये सारे कंप्लेंट्स आपके हैं तो मैं आपका यार दोस्त ऋषि आज लेके आया हूँ एक इजी और हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी होता है और मैं खुद भी इसे काफी लंबे टाइम से कंज्यूम कर रहा हूँ। तो चलिए फिर लेट्स गेट स्टार्टेड।